अगर कभी आपकी आंख में मधुमक्खी डंक मार दे तो उसे रगड़े नहीं। ज्यादातर लोग घबराकर सबसे पहले यही करते हैं और इससे आप अंधे भी हो सकते हैं। आपको लग सकता है कि पानी से धोना या तुरंत डंक निकाल देना सही होगा, लेकिन इससे जहर और तेजी से फैल सकता है। तो आपको क्या करना चाहिए मैं बताता हूँ, लेकिन पहले मधुमक्खी देखी है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वरना मधुमक्खी आपको काट लेगी। तो आपको ये करना है, तुरंत साफ पानी से आंख धोई ताकि जहर का असर कम हो सके, फिर तुरंत मेडिकल सहायता